हेलो फ्रेंड्स, डीटीएच एंड इलेक्ट्रॉनिक्स वाले चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं होम थिएटर की। जी हाँ दोस्तों, ये होम थिएटर रिपेयरिंग के लिए आया है, लेकिन उसमें साउंड नहीं आ रहा है। साउंड हम सीरीज में लैंप में लगाते हैं तो उसमें लैंप चल रहा है, मीनिंग इसमें कुछ शॉर्ट हैं और साउंड स्पीकर से नहीं आ रहा है। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे। जी हाँ दोस्तों, हमने चालू किया है लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो कोई भी साउंड नहीं आ रहा है और लैंप है, वो सीरीज में लैंप लगा है, वो जलता है, थोड़ा जलता है, इसलिए इसमें कुछ शॉर्ट है। तो इसका रिपेयरिंग हम करेंगे। आप रिपेयरिंग समय किसी अच्छे टेक्नीशियन को साथ में रखें या शॉर्ट ना लगे उसकी तकेदारी रखें। यह दोस्तों हमने मेमोरी कार्ड यूएसबी प्लेयर लगाया है लेकिन उसमें कोई साउंड नहीं आ रहा, ये आप देख सकते हो। तो अब हम उसका बैक कवर खोलेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये बैक कवर हम खोल रहे हैं। ये होम थिएटर है, लोकल ब्रांड का होम थिएटर है। इसमें शॉर्ट बता रहा है तो इसको हम खोल के सर्किट निकालेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये हमने सर्किट निकाल ली है और इसमें मल्टीमीटर से हम चेक करेंगे कि जो ट्रांसफार्मर है वो 12012 आउटपुट दे रहा है और उसके आगे जो डायोड हैं, 4 डायोड हैं, जिसमें हम डायोड चेक करेंगे। डायोड चेक किया है तो डायोड में एक डायोड शॉर्ट है, तो हमने डायोड निकाल के दूसरा डायोड लगाया, फिर भी ये शॉर्ट बता रहा है, साउंड नहीं आ रहा है। तो हमने आगे चेक कर रहे हैं। अब हम 7805 आईसी हैं जो 5 वोल्ट आउटपुट दे रहे हैं, वो चेक करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये हम 5805 निकाल ले रहे हैं, दूसरा 5805 लगा रहे हैं, ये भी शॉर्ट बता रहा है। जी हाँ दोस्तों, एक साथ इतने सारे कंपोनेंट शॉर्ट हो रहे हैं और साउंड नहीं आ रहा है, तो ये हम निकाल के चेंज करेंगे। ऐसे हैं 7805 हमने निकाल के डाल दी दूसरी, फिर भी शॉर्ट बता रहा है। अब हम 12030 जो आईसी हैं आउटपुट की, वो चेंज करेंगे। यह दोस्तों वो हम देख लेंगे। सब 3 आईसी हैं तो तीनों के आउटपुट हैं, तो आउटपुट में जो सप्लाई वोल्टेज है उसको सप्लाई बंद करके वाराफरती सप्लाई एक आईसी को हम बंद करेंगे और चेक करेंगे। तो इसमें हमने देखा कि तीनों 3 आईसी भी शॉर्ट हैं, मीन्स बहुत ज़्यादा पावर आ गया है इसमें, इसलिए शॉर्ट हैं। तो हम तीनों 12030 आईसी हैं, वो हम तीनों 3 आईसी चेंज करेंगे। जी हाँ दोस्तों, हमने तीनों 3 आईसी चेंज कर दी हैं और ये तीनों 3 आईसी हम डाल रहे हैं और बाद में हम चेक करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं सोल्डरिंग कर रहे हैं तीनों 3 आईसी और उसको शॉर्ट हमने निकाल लिया है और बाद में हम उसको टेस्ट करेंगे। देख लीजिए, ये आईसी हैं जो पूरा उड़ा दिया है, ब्लास्ट हो गया आईसी में से। इसको हमने चेंज करके नई डाल दी है, 1203 आईसी हैं और आईसी डालने से और आईसी डाल दिए और हम बैक कवर चेक करके ये पूरा कंप्लीट चालू हो गया है। यह दोस्तों पूरा कंप्लीट चालू हो गया है। और हाँ, आपको भी कौन सा होम थिएटर यूज़ कर रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और कौन सा आपको रिपेयरिंग का वीडियो चाहिए वो भी हमें लिखें ताकि हम दूसरा वीडियो बना सकें। धन्यवाद।